अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ ख़ुर्रम ज़मान खान फ्रॉम JSS। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अक्सर लोग पूछते हैं कि फैसल हिल्स बी ब्लॉक के और जो सी ब्लॉक है सामने मेरे, इसके रेट्स जो है ना दिन ब दिन क्यों बढ़ रहे हैं, और इवन के जो ठट्टा खलील रोड उसके पार भी जो है वो 50 लाख से ऊपर प्लॉट हो चुके हैं। इसकी वजह क्या है? तो इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ जो है ना ये है कि ये आप पीछे देख रहे हैं सुपरनोवा स्कूल, इसका ग्रे स्ट्रक्चर कम्प्लीट हो गया और इंशाल्लाह इसी साल या इससे अगले साल में जो है ना बिल्कुल ही आपको जो है ना इसमें क्लासेस होते हुए नजर आएंगी। और इसके साथ आपको जो है ना सी ब्लॉक का जो है वो सुपरनोवा स्कूल के सामने बिल्कुल जो सिविक सेंटर है उसके साथ आपको जो है ना मस्जिद इब्राहिम भी कंप्लीशन के मराहिल में नजर आ रही है। और अब आप साथ ही देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ जो मेरे सामने 5 से 6 ग्रे स्ट्रक्चर जो है वो तकरीबन कंप्लीट होने लगे हैं, किसी का जो ब्राउन स्ट्रक्चर कंप्लीट हो रहा है, और इसके बिल्कुल सामने भी जो है ना तकरीबन कोई 8 से 10 घर जो है वो बनते हुए नजर आ रहे हैं। और इसके साथ आपको बहुत ही प्यारा पार्क, और ये मतलब कि सिर्फ वो जो अक्सर औकात लोगों के जो घरों के अंदर स्कूल्स होते हैं, जो सोसाइटीज के अंदर, तो मतलब 5 मरले 10 मरला कनाल के घर के अंदर स्कूल बने होते हैं, उस तरह नहीं है, बल्कि ये तकरीबन 5 से 6 कनाल के ऊपर ये एक स्कूल है, जिसके साथ तकरीबन 6.5 से 7 कनाल का जो है वो पार्क है। तो ये एक प्रॉपर जिस तरह स्टैंडर्ड का स्कूल होता है, जो आपको साथ में फिजिकल एक्टिविटीज़ बच्चों की, इवन के मतलब जो अपने उनके फंक्शंस हैं वो इसी के साथ कर सकते हैं। और स्कूल के अंदर भी काफ़ी बड़ा जो है वो हॉल है, हर चीज़ वहाँ पर मौजूद है, जो कि प्रॉपर स्टैंडर्ड का स्कूल होते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो सोसाइटी को बिल्कुल ही बदल के रख देती हैं। जिस तरह अभी एग्जेक्टिव ब्लॉक में आपको 5 मरले का प्लॉट जो है वो तकरीबन 95 से 1 करोड़ का मिलता है, वो उसकी वजह यह है कि वहाँ पर भी आपको रूट स्कूल और इस तरह की काफ़ी ज़्यादा और मतलब कि कमर्शियल्स वगैरह मिलते हैं। तो अभी सिविक सेंटर जो कि सी ब्लॉक के, उसके अंदर भी 3 कमर्शियल स्टार्ट हो गए हैं और मजीद जो है ना सॉइल टेस्ट भी हुए हैं। तो इंशाल्लाह वहाँ पर भी आपको इस तरह की कमर्शियल एक्टिविटीज़ नजर आएंगी। फिर इसी तरह आपको फ्यूल स्टेशन जो है वो मिलता है, अम्यूजमेंट पार्क मिलता है, और इस तरह काफ़ी ज़्यादा जो है वो एमिनिटीज़ इस तरफ पहुँच चुकी हैं। क्योंकि आपको पता है कि अंडर द अम्ब्रेला ऑफ फैसल टाउन किसी भी ब्लॉक के अंदर आप चले जाएँ तो सेम एमिनिटीज़ मिलती हैं। इस तरह नहीं होता कि आपको शुरू में जो है वो सिक्योरिटी मिलेगी, यहाँ पर सिक्योरिटी नहीं मिलेगी, शुरू में आपको पार्क्स मिलेंगे, यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो मतलब आप जिस तरफ भी चले जाएं आपको फैसल हिल्स या फैसल टाउन की मैनेजमेंट सेम एमिनिटीज देगी। तो इसलिए आप कहीं भी प्लॉट ले लें, सिक्योर करें अपनी इन्वेस्टमेंट। इससे पहले के जैसे अभी बी ब्लॉक में यहाँ पर मैंने लोगों को 32 लाख, 38 लाख, फिर 40, फिर 50 और डिफरेंट जो है ना वो लोगों को इन्वेस्टमेंट करवाई हैं डिफरेंट प्राइसेस के अंदर। तो अभी है ना 55 तक, यहाँ पर 60 तक लोग जो है ना प्राइसेस मांग रहे हैं। तो ये होती है सिक्योर इन्वेस्टमेंट। और आपको पता है कि जब आप अगर फैसल टाउन फेज 1 की बात करें तो 12 लाख का प्लॉट लॉन्च हुआ था, और फिर सी ब्लॉक के अंदर जो है ना तकरीबन कोई 38 लाख का प्लॉट लॉन्च हुआ था। लेकिन अभी आपको वहां पर 5 मरले का प्लॉट जो है वो 1.25 करोड़ का मिलता है। तो ये एक बहुत बड़ी जो है वो विद इन अ डेकेड, ये भी नहीं कि कोई बहुत ज्यादा जो है ना टाइम हो गया, मतलब कम से कम भी जो है ना 8-10 साल के अंदर सी ब्लॉक, तो फैसल टाउन सी ब्लॉक जो है वो तो बाद में काफी लॉन्च हुआ था। लेकिन अभी वहां पर आपको देखे ROI आपको क्या मिल रही है। तो यहाँ पर भी इसी तरह इंशाल्लाह आपको बड़ी अच्छी जो है वो एमिनिटीज के साथ प्लॉट्स दिया जा रहे हैं। और अपनी इन्वेस्टमेंट सिक्योर करें, फैसल हिल्स के अंदर किसी भी जगह पर इन्वेस्टमेंट करें, इंशाल्लाह आपको फायदा ही फायदा होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।